आप घर पर बिना दवाई के खांसी को कैसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अदरक लेना है, काली मिर्च लेनी है, काला नमक लेना है और उसमें 2 इलायची डालनी है और 8 से 10 पत्ते तुलसी के डालने हैं। उन्हें सबको कूटने के बाद आप उन्हें 400 ml पानी में गर्म करके जब वह पककर 100 ml रह जाए तो उसे दिन में कम से कम 4 बार पीना है। यह आपको खांसी में बहुत फ़ायदा करेगा और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसका प्रयोग घर में आसानी से कर सकते हैं बिना किसी दवाई के और काफ़ी आराम आपको मिलेगा। बच्चों को भी यह दवाई आप दे सकते हैं। धन्यवाद। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो करें। धन्यवाद।